फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार काली मिर्चों वाली यखनी, जो कि पेशेंट्स के लिए बहुत ही अच्छी होती है और स्पेशली नज़ला ज़ुकाम की सूरत में भी हम इसे ले सकते हैं। के लिए मैं यहाँ पर 1 पाव के बराबर चिकन लूँगी, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद मैं 1 कप पानी लूँगी। एक चम्मच जो होती है वो काली मिर्च पाउडर डालूँगी। उसके बाद जो होता है आधा चम्मच मैं उसमें हल्दी का डालूँगी। चम्मच ही मैं उसमें नमक का डालूँगी। इसमें हम सुर्ख मिर्च का इस्तेमाल नहीं करेंगे। उसके बाद मैं इसमें 1 अदद जो मैंने ना स्मॉल साइज़ का प्याज लिया था वो इसमें हम डाल देंगे कट करके। इसके अलावा हम इसमें लहसुन डालेंगे 4 से 5 अदद, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद जो मैंने चिकन लिया था वो हम इसमें डाल देंगे और इसको हम आग पे रख देंगे। हम इसे कवर कर देंगे और 10 से 15 मिनट दरमियानी आंच पर पकने देंगे ताकि ये अच्छे से गल जाए। और उसे तब तक पकाएंगे कि जब तक कि ये पानी खुश्क नहीं हो जाता। और जब ये पानी बिल्कुल खुश्क हो जाएगा तो हम इसमें से 4 टेबल स्पून जो होते हैं वो ऑयल के डालेंगे। अगर आपके पास देसी घी है तो आप इसकी जगह पे देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। भी हम 5 से 6 मिनट अच्छे से भुनाई करेंगे ताकि इसमें से स्मेल ना आए। भुनाई करने के बाद हम इसमें 1 कप पानी डालेंगे यखनी के लिए। और जो यखनी होती है वो थोड़ी पतली पतली हम रखते हैं, ना ही बहुत ज़्यादा पतली हो और ना ही गाढ़ी, मतलब नॉर्मल से होती है ताकि हम उसे आसानी से पी सकें। बहुत ही अच्छी रहती है, स्पेशली अगर हमें नज़ला ज़ुकाम खांसी वगैरह हो तो उस हालत में ये बहुत ही अच्छी होती है। गले को सुकून सा देती है और जल्द आराम आ जाता है। बस ये नहीं ना नहीं ये ना